कल्पना कीजिए, एक ऐसी दुनिया की जहां शहर पानी के नीचे हैं और जहां कभी समुद्र था, वहां अब बंजर रेगिस्तान है। यह एक ऐसी दुनिया है जहां हर टुकड़ा पानी और जमीन ने एक दूसरे की जगह ले ली है। न्यूयॉर्क और पेरिस जैसे शहर अपने आप को पानी के नीचे पाएंगे। सुनामी शहरों में घुस आएगी, सब कुछ नष्ट कर देगी। और अगर आप नाव पर हैं, आप अपने आप को सूखे समुद्र के तल पर नीचे नीचे गिरते हुए पाएंगे। अमेज़न बाढ़ में डूब जाएगा और प्राचीन बीमारियां फिर से जीवित हो जाएंगी। और यहां क्या होगा? हमारे इस परिदृश्य में सबसे अप्रत्याशित बदलावों में से एक मौसम में भारी बदलाव होगा। ये इसलिए होगा क्योंकि मौसम के पैटर्न और समुद्री धाराओं में बदलाव आएगा। और क्योंकि यह नाटकीय बदलाव रातों रात हो रहा है, हमारे पास इसके लिए तैयारी करने का समय नहीं होगा।